आप सभी का स्वागत है। आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ और अच्छे होंगे। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और शेयर करें। सर्दी और फ्लू या इन्फ्लुएंजा वायरल इन्फेक्शन से होता है। सर्दी में छींक आना, गला खराब, नाक बहती है, खांसी भी हो सकती है। फ्लू या इन्फ्लुएंजा में ऊपरी श्वसन ट्रैक्ट में इन्फेक्शन हो जाता है, खांसी आती है। सर्दी की तुलना में टेम्परेचर ज़्यादा होता है। सर्दी फ्लू बैक्टीरियल इन्फेक्शन से खांसी आती है। खांसी एक प्रतिवर्ती क्रिया है जिसमें कफ बाहर निकलता है। सर्दी खांसी इन्फ्लुएंजा होने पर आप इन हर्बल देसी घरेलू उपायों को आजमा सकते हैं। सर्दी के लिए अदरक, घर की पिसी हल्दी, अजवाइन को अच्छी तरह उबालकर छानकर पिएं। तेजपात के पत्तों को उबालकर चाय बनाकर पीने से नाक का बहना, छींक आना, सिर दर्द में आराम मिलता है। जायफल को पानी में घिसकर नाक व नथुने में लगाएं और छाती में हल्की मालिश करें। शाम को सोने से पहले दूध में छुहारा व बादाम उबालकर पिएं तो सर्दी में आराम मिलेगा। सर्दी में बंद नाक खोलने के लिए कपूर व अजवाइन पीसकर पोटली बना लें और सूंघने से बंद नाक खुल जाएगी। खांसी और फ्लू या इन्फ्लुएंजा के लिए उपाय: तुलसी की पत्ती, अदरक का रस, काली मिर्च का पाउडर शहद के साथ लेने से सर्दी, खांसी, इन्फ्लुएंजा में फायदेमंद है। पान के पत्ते में अजवाइन, लौंग, हल्दी का टुकड़ा लपेट कर चबाएं, रस निकालते जाएं, खांसी में आराम मिलेगा। बैक्टीरिया इन्फेक्शन से खांसी होने पर घर की पिसी हल्दी दूध गर्म करके पिएं। यह फ्लू में भी आराम पहुंचाता है। तेजपात व शहद के सेवन खांसी में फायदेमंद है। बच्चों को खांसी होने पर तुलसी की पत्ती का रस और शहद दें। पुरानी खांसी होने पर 2 से 3 कली लहसुन की दूध में उबालें और सुबह शाम पिएं। जिनको एसिडिटी की समस्या है वो इसे न पिएं। सर्दी, फ्लू या इन्फ्लुएंजा में ज्वर बुखार में तुलसी, सौंठ, काली मिर्च, लौंग का काढ़ा बनाकर पिएं तो आराम मिलेगा।